आपके पास ओप्पो X8 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप कैमरा शटर साउंड कैसे बंद कर सकते हैं। जब भी आप कैमरे को ओपन करते हैं और फ़ोटो क्लिक करते हैं, तो इस टाइप से आपको यहाँ पे साउंड का ऑप्शन शो होता है। अगर आपको साउंड का ऑप्शन यहाँ पे नहीं चाहिए, तो उसके लिए क्या करना है, आपको 3 लाइन्स पे क्लिक कर लेना है। सेटिंग के ऑप्शन पे जाएँगे, यहाँ पे आपको शटर साउंड का ऑप्शन दिखता है, आप यहाँ से इसको बंद कर देंगे। जैसे ही आप बंद करेंगे एंड बैक करेंगे, अब जब भी आप फ़ोटो कितनी भी क्लिक कर लें, तो यहाँ से आपको पता भी नहीं चलेगा, आपकी यहाँ पे सारी फ़ोटोज़ क्लिक हो जाती हैं। बट क्या होता है कि कभी-कभी आप किसी बच्चे को या किसी ओल्ड एजेड आदमी को यहाँ पे या औरत को फ़ोन दे देते हैं फ़ोटो क्लिक करने के लिए, और आप यहाँ पे पोज़ चेंज करना चाहते हैं, तो चेंज भी नहीं कर पाते, क्योंकि आपको पता ही नहीं चलता है कि आपकी फ़ोटो यहाँ पे क्लिक हुई है या नहीं हुई है। तो उस सिचुएशन में आप यहाँ पे शटर साउंड का यूज़ कर सकते हैं। तो अब जब भी आप फ़ोटो क्लिक करेंगे, तो यहाँ पे आपकी फ़ोटोज़ में साउंड आएगा। तो इस टाइप से यहाँ पे आप शटर साउंड को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।